स्नीजिंग और छींक आना जो कि नेचुरल भी हो सकती है और केमिकल की वजह से और एलर्जन की वजह से भी हो सकती है। लेकिन अगर आप इसे रोकने की कोशिश करते हो, लाइक अपने नोज़ में उंगली देकर या फिर लिप्स को सील करके, तो आप एक अपने अंदर एक नोज़ में एंड थ्रोट में एक प्रेशर क्रिएट करते हो, एंड जिसकी वजह से आपकी साइनस इन्फेक्शन या फिर आपका ईआर इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो आप ट्राई करें कि जब भी छींक आए तो इसे कंप्लीट होने दें। एंड ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए माई फार्मेसी को सब्सक्राइब करना ना भूलें।